क्या आप जानते हैं पृथ्वी पर भूकंप कैसे आता है? हमारी पृथ्वी 4 परतों से मिलकर बना है। सबसे ऊपरी परत का नाम क्रस्ट, दूसरी मेंटल, तीसरी आउटर कोर और चौथी इनर कोर। क्रस्ट परत की मोटाई लगभग 50 किलोमीटर है, जो अलग अलग परतों वाली प्लेटों से मिलकर बनी है, जिसे टेक्टोनिक प्लेट्स भी कहा जाता है। जब ये प्लेट्स आपस में टकराती है, रगड़ाती है या फिर एक दूसरे से दूर जाती है, तब जमीन हिलने लगती है। इसे भूकंप कहा जाता है और इसी भूकंप को मापने के लिए रिक्टर स्केल का उपयोग किया जाता है। और आपको नॉलेजेबल वीडियो पसंद है तो अभी सब्सक्राइब करें। नमस्कार मित्रों।